अभिषेक, आंखें भले ही खराब हो गई हो, लेकिन तू ये मत सोचना इसे दिखता ना है। मुझे आज भी उतना ही दिखता जितने पहला दिखता था। ओ, इधर उसाले ना इधर। हाँ तो इधर ही तो तू। वैसे रेड शर्ट में अच्छा लग रहा है। साले रेड ना, मैंने ब्लैक टी शर्ट पहन रखी है। हाँ तो कलर में क्या रखा है, वैसे लग तो अच्छे रहे ना।